अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, केयर टिप में आप लोगों को खुशामदीद। दोस्तों, ये देखो डिजिटल तरीका गायों का। देखो, दिन में दोस्तों हम लोग 400 गायों से दूध निकालते हैं, वो भी 8 घंटे में। तो दोस्तों, पाकिस्तान में लोग बहुत टाइम लगाते हैं। इधर का तरीका देखो, इधर यूरोप में बहुत आसान तरीका है, लेकिन पाकिस्तानी लोग मेहनत नहीं करते। हम 2 बंदे हैं और 400 गायों से दूध निकलवाते हैं। दोस्तों, मैं नीचे जाता हूँ, आप लोगों को वो दिखाता हूँ ना, जो जो जैसे हम गायों से दूध निकालते हैं ना। ये तो साहब बहुत सारे गाय हैं ना, 1000 से भी ऊपर है, लेकिन मैं आप लोगों को नीचे जाके वो नीचे वाला तरीका दिखाता हूँ ना, जिसमें से गायों से हम लोग दूध निकलवाते हैं।